Phenomenon of light is reflection. Now, there is a question, what is the condition of reflection? What is the condition of reflection? How can we say that reflection is taking place or not? Can anyone say what is reflection? Bouncing back of light. What are the types of reflection? Irregular and regular. Regular and irregular. I am putting a laser light, and I am incidenting a light ray on the wall of that beam. And now, can you say what phenomenon of light is taking place here? Is it reflection? It is reflection. But it is reflection or not? Yes, it is irregular reflection. Yes, and this is the irregular reflection, or you can say that this is diffused reflection. And in diffused reflection, the light bounces back, but not in the proper direction. And that's why we are not able to see the reflection of this light. Now, what is the condition of reflection? The condition of reflection is that the surface should be highly polished. Now, I have a plane mirror as a polished surface, and in using this polished surface, we can reflect the light and we can see the reflection of the light. Yes. This is the reflection of light which you can see on the wall. I am incidenting the light ray here, but the reflection of light is here. You can observe, you can see. Now you can see the reflection. Okay. Based on this phenomenon, we have a law, that is laws of reflection. Who can say the laws of reflection? I is equal to R. Then, and the second one? The incident rate. No, sir. That was the second one. That was the second one. No matter what is the second and what is the, there are two laws of reflection. Yes, sir. There is no sequence. Okay, you can say the first as a second, you can say the second as a first. Okay, no matter, there is no sequence. This is not our universe system, that is the first planet after sun, that second planet after sun. Okay, understood? Yes. And the second law? The incident ray, the reflected ray, and the normal at the point of incidence, they all are in the same place. The point of incidence, the point of normal, and the point of reflection, these all lie on the same plane. And now you can see that I am incidenting the light ray on that polished surface, and the reflection is taking place on that surface. After reflecting, the light is visible there. And if we assume a normal on the surface, the point of that normal will be where? On the surface of this polished surface. So using this, we can say that the normal ray, reflected ray, and the reflected ray, incident ray, these all lie on the same plane. And from here we can also say the first law of reflection, that is angle I will be equal to angle R. If we assume a normal on the point of incidence of the light, the angle between the incident ray of light and the normal, and the angle between the reflected light ray and the normal will be equal to each other. Understood? Yes. Anybody have any question? Now, based on the phenomenon of reflection of light, we have two mirrors. We have two mirrors. What are those? Concave. Three mirrors, one of this plane. And we have two spherical mirrors, that is convex and concave. Concave and convex. Now, the question is that how can we distinguish these two mirrors? हम लोग कैसे distinguish कर पाएंगे ये दोनों mirror को? But the instruction is that you don't have to touch them. You have to only observe them. By the image formation, you have to say how can we distinguish? Sir, बहुत बड़ा image बनेगा वो, sir, convex होगा, थोड़ा छोटा बनेगा.
सर कन्वेक्स में सर सिर्फ वर्चुअल इमेज बनती है? नो यस आई एम नॉट आस्किंग दैट नाउ आई एम टेलिंग यू दैट हाउ कैन वी डिस्टिंग्विश द कन्वेक्स मिरर विल फॉर्म ऑलवेज अ डिमिनिश्ड इमेज नो मैटर वेयर द पोजिशन ऑफ द ऑब्जेक्ट इज है ना इसमें से जो भी कन्वेक्स मिरर होगा इसमें तुम लोगों का इमेज बन रहा होगा देखो डिमिनिश्ड इमेज किसमें बन रहा किसमें बन रहा दिस इज द कन्वेक्स मिरर है ना इमेज बन रहा है इसमें छोटा बन रहा सबका हाइट जो है 5 फीट से ऊपर ही होगा लेकिन ये इमेज जो बन रहा है यहाँ पे इस मिरर का साइज कितना है 3-4 सेंटीमीटर होगा या 5 सेंटीमीटर होगा है ना 6 सेंटीमीटर ठीक है तो इसमें जो है 6 फीट के ऑब्जेक्ट का जो है इमेज बन जा रहा है ना दैट मीन्स वी कैन से दैट द इमेज इज फॉर्मिंग व्हाट डिमिनिश्ड सो वी कैन कंक्लूड दैट दिस इज अ कन्वेक्स मिरर नाउ द टर्न इज व्हाट दैट इज ठीक है नाउ इफ वी विल टेक दिस मिरर एज एन ऑब्जेक्ट है ना हम लोग इसको ऑब्जेक्ट की तरह कंसिडर करेंगे है ना और हम लोग का स्क्रीन कहाँ पे है स्टैंड कहाँ है सर लेके आए स्क्रीन ले नाउ दिस इज अ कन्वेक्स कनकेव मिरर नाउ पुट द कनकेव मिरर है ना दिस इज द कनकेव मिरर नाउ इन द केस ऑफ कनकेव मिरर इफ वी विल ऑब्टेन द image real and inverted then we will use this as a screen hai na isko hum log screen ke jaisa use karenge hai na aur isme hum log ko image milega theek hai ab concave mirror ke pole aur focus ke beech mein jab hum object ko rakhenge to humko image kahan pe milta hai batao zara behind the mirror magnified और वर्चुअल एंड इरेक्ट अभी हम थोड़ी देर पहले बताएं इस चीज को है ना अभी देखो हम यहाँ पे रखते हैं पोल और फोकस के बीच में ऑब्जेक्ट को अभी देखो तुम लोगों को कहीं दिख रहा है इस मिरर पे जो है मैग्नीफाइड एंड आई एम पुटिंग दिस एट फोकस इमेज कहाँ बनेगा इमेज है ना वो हाईली मैग्नीफाइड बनेगा इन्फिनिटी में जो बनेगा है ना उसके लिए हमको उतना बड़ा स्क्रीन चाहिए है ना मान लो कि वो बोर्ड का साइज का स्क्रीन चाहिए हमको तभी वो दिखेगा है ना हाईली मैग्नीफाइड होगा वो और इन्फिनिटी में बनेगा तो वो कहीं भी बन सकता है ठीक है जितना दूर ले जाएंगे वो स्क्रीन जो है वो उतना और हो सकता है बड़ा सी एंड एफ है ना अभी कहाँ मिलेगा इमेज बियॉन्ड सी स्क्रीन को लगाओ जी बियॉन्ड सी स्क्रीन को लगाओ बियॉन्ड सी तुम्हारा नाम क्या है ना इमेज बन रहा है बियॉन्ड सी सेंटर ऑफ कर्वेचर पर मिलेगा है ना अभी देखो सेंटर ऑफ कर्वेचर पर इमेज बनेगा है ना लाइट के कारण थोड़ा सा इमेज जो है डल दिख रहा है ना ये देखो इमेज दिख रहा है ना ठीक है और जब हम ऑब्जेक्ट को बियॉन्ड सी ले जाएंगे तो हमको इमेज कहाँ मिलेगा बिटवीन सी एंड एफ है ना और ये देखो इमेज यहाँ पे तुम लोगों को बिटवीन सी एंड एफ का जो है बहुत शार्प और बहुत जो है क्लियर इमेज दिखेगा है ना हिलाओ मत उसको है ना गिर जाएगा सारा कुछ इधर आ नाउ पुट द ऑब्जेक्ट एट इन्फिनिटी इन्फिनिटी पर रखा जाए ऑब्जेक्ट को इन्फिनिटी कहाँ होता वन कैन सी द इमेज विच इज फॉर्मिंग एट द फोकस देख लिए इमेज फॉर्मेशन का है ना नाउ द टर्न ऑफ हिज कन्वेक्स मिरर है ना कन्वेक्स मिरर का जो इमेज बनता है वो हमेशा डिमिनिश बनता है जैसा कि हम बताएं तुम लोगों को और तुम लोगों भी जानते होगे उसको है ना वो एक डिमिनिश इमेज बनेगा है ना वर्चुअल और इरेक्ट बनेगा अभी जो ऑब्जेक्ट का पोजीशन इन्फिनिटी है देखो इसमें इमेज बन रहा है क्या डिमिनिश्ड तो ऑब्जर्वेशन उसी तरह हम लोग लेते हैं अब ऑब्जेक्ट को प्लेस करो इन्फिनिटी और पोल के बीच में देखो अब इमेज अब भी डिमिनिश्ड बनेगा फोकस के केस में हाईली डिमिनिश्ड बन रहा था अभी
based on refraction of light, we have two lenses in the refraction of light chapter. These are the two lenses. One of it is convex and one of it is convex. Okay. But the question is what? How can we distinguish these two lenses? The convex lens will always form a magnified image if the position of the object is kept between its optical center and the focus. है ना? Optical center और focus के बीच में जब object को हम रखेंगे तो एक magnified image मिलेगा, लेकिन एक convex concave lens में हमको हमेशा एक diminished image मिलेगा, है ना? ठीक है, तो अभी जो है हम इस convex lens को यहाँ पर लगाते हैं, है ना, और वहाँ पे वो candle लगा दो जी, कैंडल लगा दो, है ना? As we know that light always travels in a straight line, there is a demonstration from which we can understand that light always travels in a straight line. डिफ्रैक्शन में क्या, है ना? डिफ्रैक्शन में तो बेंड करके कॉर्नर से चला जाता है ना? डिफ्रैक्शन इज अनदर फिनोमेनन. रिफ्रैक्शन में लाइट का बेंडिंग होता है, पार्टिकल फिनोमेनन, है ना? क्या पार्टिकल फिनोमेनन होता है? रे में आता है रिफ्लेक्शन और रिफ्लेक्शन और पार्टिकल में तो सर लाइट का रिफ्लेक्ट करते रहता है, मल्टीपल रिफ्लेक्शन होता है उसमें. सर लेकिन तो सर डायमंड का निकलेगा, दैट इज इमर्जेंट रे ऑफ लाइट, और वो वहां पे यहां दिखेगा, देखो. यस सर, है ना? दैट इज द इमर्जेंट लाइट रे. सर उसके आगे लाइट नॉर्मल, किसके आगे? उसके आगे भी जा रहा है ना, लेकिन वो दिख नहीं रहा, विजिबल नहीं है. लाइट रे क्यों फॉर्म हो रहा है ना? इमर्जेंट लाइट रे उसको हम इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि वो रिफ्रैक्शन के बाद वो निकल रहा, उसी को हम लोग इमर्जेंट लाइट रे बोल रहे हैं. परपेंडिकुलर पास होगा तो वो परपेंडिकुलर चला जाएगा सीधा विदाउट एनी डेविएशन, ठीक है, विदाउट एनी डेविएशन. देख लो सर, आ चुके हैं. अब इसका इमेज फॉर्मेशन हमको देखना है, है ना? अब ऑब्जेक्ट को इन्फिनिटी में ले जाओ जी, ठीक है. तो अब जो उसका इमेज मिलेगा हमको कहाँ पे मिलेगा? फोकस पे मिलेगा. देखो फोकस पे मिल रहा, वो बियॉन्ड 2f. आप कहाँ इमेज बनेगा? इमेज कहाँ बनेगा? देखो इमेज बन रहा है क्या, है ना? ठीक है, ठीक है. हाँ, मैं आगे इसको हम जैसे ही मूव करेंगे हमारा ऑब्जेक्ट का जो इमेज है वो लार्जर बनता जाएगा और इमेज का जो पोजीशन होगा वो बियॉन्ड 2f हो जाएगा, है ना? और जब हम फोकस पे रखेंगे तो कहाँ बनेगा इमेज? इन्फिनिटी पे बनेगा, है ना? और जब हम बिटवीन C एंड F रखेंगे तो हमारा जो इमेज बनेगा वो बिहाइंड द ऑब्जेक्ट बनेगा और मैग्निफाइड बनेगा, जैसा कि हम तुम लोगों को बताए थे. इन्फिनिटी जा रहा है ना? अभी तक तो हम लोग पढ़ते थे फिजिक्स को, है ना? हम लोग पढ़े कि लाइट एक स्ट्रेट लाइन में चलता है, है ना? अभी तक पढ़े हैं सिर्फ उसको, देखे हैं क्या? नहीं देखे, है ना? तो हम लोग इमेज फॉर्मेशन भी देखें, कनकेव मिरर कन्वेक्स मिरर का, है ना? तो सिर्फ हम लोग रट लिए हैं कि जो है इमेज फॉर्मेशन, यहाँ पर ऑब्जेक्ट को रखेंगे तो यहाँ पे बनेगा, यहाँ पे रखेंगे तो यहाँ पे बनेगा, रे इस तरह खींच देंगे, वैसे वैसे ये सब देखे हम लोग, है ना? लेकिन टुडे वी आर गोइंग टू सी ऑल दीज थिंग्स, है ना? सारी चीज़ों को हम लोग अभी देखने जा रहे हैं, है ना? तो सबसे पहले जो है हम लोग देखेंगे आज, है ना, रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट, है ना? रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट, है ना? रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट होता क्या है, कौन बताएगा? व्हाट इज रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट? हु कैन से? द बाउंसिंग बैक ऑफ लाइट इज नोन एज रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट, है ना? बाउंसिंग बैक ऑफ लाइट इज नोन एज रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट, है ना? मीन्स वी आर स्टडी देर आर टू टाइप ऑफ रिफ्लेक्शन इन आवर डे टू डे लाइफ विच गोइंग टू टेक्स प्लेस और विच टेक्स प्लेस इन आवर डे टू डे लाइफ, है ना? Those reflections are what? Regular reflection and irregular reflection. Number one, regular reflection, and number two, irregular reflection. And irregular reflection is also called what? Diffused reflection. Now, I have a laser as a source of light,
है ना, एज अ सोर्स ऑफ लाइट एंड आई एम इंसिडेंटिंग दिस लेजर टू द वॉल ऑफ योर क्लासरूम, है ना, द वॉल ऑफ द क्लासरूम इज रफ, सो द रिफ्लेक्शन विच टेक प्लेस हियर विल बी इरेगुलर और डिफ्यूज्ड रिफ्लेक्शन, है ना, मीन्स देयर विल बी नो रिफ्लेक्शन विच वी कैन सी फॉर द लाइट, है ना, फॉर दैट लाइट, है ना, हम लोग कोई तरह का जो है रिफ्लेक्शन इस लाइट का हम लोग को नहीं दिखेगा, है ना. नाउ व्हाट इज द कंडीशन ऑफ रिफ्लेक्शन, है ना, द सरफेस शुड बी प्लेन एंड पॉलिश्ड, है ना. तो नाउ आई हैव अ प्लेन मिरर एज अ पॉलिश्ड सरफेस, नाउ आई एम गोइंग टू इंसिडेंट दिस रे ऑफ लाइट ऑन दिस प्लेन सरफेस एंड now we can see the reflection of this light, now we can see the reflection of the light, hai na, sabhi tum log dekh pa rahe ho usko, hai na, this is the reflection of light. Regarding the reflection of light, we study the laws of reflection. What are the laws of reflection? Can anyone say? Angle I is equals to angle R, and the first law, the point of incidence, the point of normal and the point of reflection, these all lie on the same plane, hai na. So using the demonstration we will observe these two laws of reflection, hai na. Abhi dekho hum ek incident point yahan laga rahe hain, hai na, yahan ka jo reflection ho raha, us reflection jo ho raha uska jo point hai wo yahi par hai, isi plane par hai, isi पॉलिश्ड सरफेस के प्लेन पर है, है ना, और अगर इसके परपेंडिकुलर एक नॉर्मल हम एज्यूम करें तो द एंगल बिटवीन द नॉर्मल एंड द इंसिडेंट रे एंड द एंगल बिटवीन रिफ्लेक्टेड रे एंड द नॉर्मल विल बी इक्वल्स टू ईच अदर, है ना. तो इन दिस वे वी कैन अंडरस्टैंड द टू लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन, है ना. आफ्टर द रिफ्लेक्शन लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन वी स्टडी इन द रिफ्लेक्शन चैप्टर ऑफ लाइट, दैट इज what the image formation, huh? That is the image formation, or in the image formation we study about two lens, two mirrors, huh? Two mirrors, huh? What are those mirrors? Concave and convex, huh? So here are the two mirrors, these are the two mirrors, huh? One of concave, one of these is concave and one of these is convex, but how can we distinguish these two type of mirrors, hai na, but how can we distinguish these two type of mirrors, and do we have, don't have to touch them, the instruction is that what we don't have to touch them, only you have to observe, hai na. Ha, jo curve rehta hai usko koi aur, जिस जो इसमें से कन्वेक्स मिरर होगा, है ना, वो हमेशा एक डिमिनिश्ड इमेज बनाएगा, है ना. देखो ये एक कन्वेक्स मिरर है जो कि तुम्हारे पूरा क्लास का एक ही साथ इमेज बना दे रहा है, इतना बड़ा क्लासरूम, इमेज इतना छोटा मिरर में, है ना, डिमिनिश्ड इमेज बन गया, है ना. लेकिन इसमें जो है इमेज बनेगा क्या, अगर हम मान लो कि इसमें तो इमेज बना नहीं, मान लो ये मेरे पहले ये मेरे हाथ में आ जाता, अभी तो कन्वेक्स आया था तो देख के पता कर लिए कि हाँ मैं डिमिनिश्ड इमेज बन रहा, है ना. लेकिन अगर ये पहले मेरे हाथ में आ जाता तब क्या करते, तब इसको अपने चेहरे के सामने ले जाते, है ना, और हमको अगर एक मैग्नीफाइड इमेज मिलता तो हम उसको बोल पाते क्या कि वो एक कनकेव मिरर है, है ना. और अगर इस मिरर को हम अपने चेहरे के सामने ले जाएंगे तो हमको पूरा चेहरा का इमेज दिखेगा, है ना, दैट इज डिमिनिश्ड इमेज. और इसको अगर ले जाएंगे चेहरे के सामने तो कैसा इमेज दिखेगा, मैग्नीफाइड इमेज दिखेगा, है ना. मींस कहने का मतलब है कि जो कन्वेक्स मिरर होगा उसमें हमारे पूरा चेहरा का इमेज एक बार में दिख जाएगा, लेकिन जो एक कनकेव मिरर होगा उसमें क्या दिखेगा, मैग्नीफाइड दिखेगा और किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट का इमेज दिखेगा. बुक रख दो जी. वी आर पुटिंग दिस कनकेव मिरर हियर, है ना, दिस इज द पॉइंट ऑफ पोल, है ना, दिस इज द पोल, है ना, ऑफ दिस मिरर,
है ना, ये जो है पोल है, दिस विल बी द फोकस एंड दिस विल बी द सेंटर ऑफ कर्वेचर, है ना, ठीक है। अब जो है हम लोग ऑब्जेक्ट के रूप में हम लोग यहाँ पे रखेंगे। नाउ वी हैव कैंडल एज द ऑब्जेक्ट एंड दिस इज द मिरर एंड दिस इज द मिरर होल्डर, है ना। वेयर इज द स्क्रीन, स्क्रीन कहाँ पे है, ले आओ उसको। एंड दिस इज द स्क्रीन, है ना, वेयर वी विल ऑब्टेन द रियल एंड द इन्वर्टेड इमेज ऑन द स्क्रीन। रियल पोजिशन ऑफ द ऑब्जेक्ट इज व्हाट, बिटवीन पोल एंड फोकस, है ना, पोल एंड फोकस। और हम लोग जानते हैं पोल और फोकस के बीच में जब ऑब्जेक्ट को रखते हैं तो इमेज कैसा बनता है, मैग्नीफाइड बनता है, है ना, मैग्नीफाइड बनेगा, वर्चुअल बनेगा और इरेक्ट बनेगा, है ना। तो नाउ एवरीवन कैन सी द इमेज विच इज फॉर्मिंग ऑन द मिरर इज वर्चुअल, इरेक्ट एंड मैग्नीफाइड इन साइज, है ना, एवरीवन कैन ऑब्जर्व, हर कोई देख सकता है, ठीक है। नाउ वी आर पुटिंग द ऑब्जेक्ट एट फोकस, है ना, फोकस पे रखते हैं ऑब्जेक्ट को। आप बताओ इमेज कहाँ बनेगा जी, इन्फिनिटी में बनेगा इमेज, है ना, तो इन्फिनिटी में। नाउ वी आर चेंजिंग द पोजिशन ऑफ द ऑब्जेक्ट एंड पुटिंग द ऑब्जेक्ट बिटवीन सी एंड एफ, सेंटर ऑफ कर्वेचर एंड ऑप्टिकल सेंटर, है ना, फोकस एंड ऑप्टिकल सेंटर के बीच में जब हम ऑब्जेक्ट को रखेंगे तो जो हमारा इमेज बनेगा वो बिहाइंड द लेंस बनेगा और वो वर्चुअल एंड और मैग्नीफाइड इमेज मिलेगा। तो उधर से तुम लोग जाके देखो कि वो वर्चुअल इमेज दिख रहा है या मैग्नीफाइड, वर्चुअल इमेज तो दिखेगा नहीं स्क्रीन पे, है ना, वो लेंस पे ही दिखेगा। ऑब्जेक्ट को इंफिनिटी में ले जाओगे तो जो इमेज बनेगा वो कहाँ पे बनेगा, पॉइंट साइज का इमेज वहां पे मिलेगा हमको फोकस पे, है ना। हम लोग चेंज करते हैं इस लेंस को, है ना, और डालते हैं इस कॉन्केव लेंस, है ना। अब देखो इसका जो इमेज फॉर्मेशन है वो बिटवीन इंफिनिटी और ऑप्टिकल सेंटर, है ना, ऑप्टिकल सेंटर के बीच में हम लोग ऑब्जेक्ट को रखे हैं तो जो हमको इमेज बनेगा वो कहाँ बनेगा, ऑप्टिकल सेंटर और फोकस के बीच, है ना, ऑप्टिकल सेंटर और फोकस के बीच में बनेगा। और जब इस ऑब्जेक्ट को इन्फिनिटी पे ले जाएंगे, है ना, तो जो इमेज बनेगा वो डिमिश्ड बनेगा, है ना, हाईली डिमिश्ड, है ना, और वो फोकस पे बनेगा, है ना, नहीं देख रहा बिहाइंड द लेंस, है ना, एकदम हाईली डिमिनिश्ड, एकदम बोलो ओके, ठीक है। किसी को कोई डाउट, कोई क्वेश्चन, कोई क्वेरी, हाइट का मेजरमेंट वहाँ पे दिखाया जाता है।
मेजरमेंट जो है देखो उसके लिए लेंस मेकर्स फार्मूला उस फार्मूले का यूज करके ऑब्जेक्ट डिस्टेंस ये सब का जो रिलेशन आप बहुत पढ़े हैं